मैडम आपका एक सिंगल ब्रेड पैकेट। मैडम ये मैं चौथी बार आया हूँ, आप तब से खांसे जा रहे हो। ये टीबी तो नहीं? टीबी नहीं, नॉर्मल खांसी बुखार है भैया। ओके। मैडम हाँ भैया, ये टीबी ही है। ओह, ये तो 1 स्टार रेटिंग वाली बात हो गई। लेकिन आप घबराओ मत मैडम, आप ऑर्डर करते रहो, हम आएंगे ना डिलीवर करने। ये हुई ना 5 स्टार वाली बात मैडम। मैडम, मैडम, मैडम। पंकज भैया, ये देखो भैया, 5 स्टार रेटिंग वाली बात। वाह वाह मैडम। टीबी के पेशेंट का दो भरपूर साथ, बढ़ाओ उनकी तरफ एकता और सहानुभूति का हाथ। टीबी को हम हराएंगे, मिलकर ये जंग जीत जाएंगे।